ये देखिए हम लोग कहाँ आए हुए हैं। हम लोग आए हुए हैं और हम लोग बैठे हैं बोट में और ये स्टार्ट हो गई और ये चलने लग गई और मुझे तो खौफ आ रहा है। ये सारी लॉन्च हैं खड़ी हुई है सारी की सारी और ये देखिए स्टार्ट हो गया। पानी खतरनाक लग रहा है। अच्छा भी कितना लग रहा है पानी। अच्छा भी कितना लग रहा है माशाल्लाह। वो देखिए कितनी सारी बोट चल रही हैं। लोग बहुत ज़्यादा बैठे हुए हैं और देखिए ये देखिए लोग तो ना वो डाल रहे हैं। ये देखिए आटा डाल रहे हैं। लोग इनको आटा डाल रहे हैं ना तो ये आ रही है सारी। मैं भी डालती हूँ डाल दूँ कोई नहीं डाल दूँ वैसे डाल। मैंने भी डाल दी डबल रोटी। हम घर से लेकर आए थे साथ। ये देखिए अच्छी लग रही है। मुझे डर लग रहा है मेरे मोबाइल में पानी में गिर जाए। खौफ बहुत आ रहा है।
दूसरी तरफ जा रहे हैं हम शायद।